अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं तुसीं सारे खैरियत नाल होवोगे। वेलकम बैक हो गया एक नवे व्लॉग। अलहमदुलिल्लाह अज का व्लॉग मैंने स्टार्ट कर दिता है। अज का व्लॉग ज़रा लेट स्टार्ट किया क्योंकि टाइम हुण 5 बज चुके हैं। तो पिछले व्लॉग्स असी तुहानू दिखाया कि असी अपने गंदम की कटाई की है तो गंदम नू बन्निया जोड़िया है। उस काम में आप फ्री हो गए सी तो हुण अपना आखिरी काम एक रह गया सी कि आप गंदम की थ्रैशर लगानी है। तो अलहमदुलिल्लाह अज अपनी जिहड़ी है गंदम की थ्रैशर वो लगन वाली है। उम्मीद करना तुहानू अज का व्लॉग पसंद आएगा। अगर तुसी हाले तक चैनल सबसक्राइब नहीं किया तो चैनल को सबसक्राइब लाजमी कर लो ताकि इस तरह के व्लॉग तुहाडे तक पहुँचते रहें। अजकल जिहड़ा है गंदम का सीज़न है तो हर बंदा जिहड़ा है अपनी गंदम की कटाई कर रहा है। कोई थ्रैशर ला रहा है, कोई किस तरह हर बंदा ही तकरीबन अजकल जिहड़ा है अपने कम्मां कारां दे विच बिजी है। चेक करो थ्रैशर आ गई तो इनकी हुण सैटिंग करन लगे ने। आ टोए मार रहे हैं ताकि इनके जिहड़े टायर हैं ना उत्थे टोए दे विच लै जावन तो मशीन काबू हो जाए। टायरां दे खरीदी है चलो चेक करो आ मशीन लगी खड़ी तो आप जिहड़ा है अपनी कणक कड्ढन लगे हैं अज। ठीक है